एक अनार के छिलकों को सीधे तवे पर जलाकर बारीक पीस लें और एक चुटकी असल शहद एक चम्मच में मिलाकर खाने से खतरनाक खांसी में भी आराम आ जाएगा। 3 मर्तबा इस्तेमाल करें और आधे घंटे तक पानी ना पिएं। अगर किसी की खांसी न रुक रही हो तो 2 सेब के छिलकों को 1.5 कप पानी में इतना पकाएं कि आधा कप रह जाए। इसमें 1 चम्मच शहद मिक्स करके पी लें, इतना गर्म हो सके जो पिया जा सके। 3 दिन तक इसको पीना है, खांसी का नामो निशान भी नहीं रहेगा।